हाय फ्रेंड्स, थ्रिस किचन में आपका स्वागत है। और आज मैं मानसून के हिसाब से एक बहुत ही स्पेशल पकोड़े की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही इजी, सिंपल और झटपट तैयार होने वाली रेसिपी है। ये बच्चों को तो पसंद आती ही है, साथ में बड़ों को भी बहुत ही पसंद आती है। तो आज मैं मैगी पकोड़ा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए मैगी पकोड़ा बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ वेजिस को कट किया है। हाफ शिमला मिर्च कट किया है, 1/4 कप के करीब पत्ता गोभी है, हाफ अनियन और हाफ कप के करीब धनिया पत्ती है। 3 टेबल स्पून रवा लेना है, 2 टेबल स्पून बेसन, हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, ये तीखी वाली लाल मिर्च है। सॉल्ट टेस्ट के मुताबिक लेना है। और एक मैगी का पैकेट लिया है मैंने। 1 टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च ली है, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए अब हम मैगी को पहले कुक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पतीली रख ली, इसमें आधा गिलास पानी ऐड कर देंगे और इसे बॉईल होने देते हैं। जैसे ही पानी बॉईल होता है, हम इसमें मैगी को तोड़ के इस तरह से ऐड कर देंगे। मैगी मसाला ऐड कर देना है, मिक्स कर देना है। इसे हम 2 मिनट के लिए कुक कर लेंगे। बीच में एक मरतबा इसे मैंने चला दिया था, तो 2 मिनट के बाद मैगी कुछ इस तरह से कुकड हो चुकी है। गैस का फ्लेम बंद कर देना है। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसमें कटी हुई सारे वेजिस को ऐड कर देंगे। इस तरह से सारे वेजिस को मैंने ऐड कर दिया है। रवा ऐड कर देना है, बेसन, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर देना है, हाफ टी स्पून के करीब। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। अभी ये थोड़ा सा ड्राई लग रहा है, तो अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है। तो 1 और 2 टेबल स्पून के करीब पानी ऐड करना है और इसे अब हम हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पकोड़े का मिक्सचर रेडी हो चुका है। यहाँ पर मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया था। अब इस तरह से हाथों की मदद से हम पकोड़े की शक्ल इसे देंगे और इसे गरम तेल में ऐड करेंगे फ्राई करने के लिए। या फिर आप स्पून का भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से स्पून से लेके इसे तेल में ऐड करते जाइए, जैसे आपको मुनासिब लगे। तो यहाँ पर मैंने एक बार में कढ़ाई में जितने पकोड़े ऐड हो सकते हैं उतने ऐड कर दिए हैं फ्राई करने के लिए। और अब हम इसे क्रिस्पी और गोल्डन होने तक के फ्राई करेंगे। इसे बीच बीच में हमें चलाते रहना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखा है मैंने। तो देखिए यहाँ पर पकोड़े ऑलमोस्ट फ्राई हो चुके हैं। इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। इस तरह से तेल को, एक्स्ट्रा ऑयल को झटकते हुए निकाल लीजिए। एक प्लेट में निकाल लेना है इसे। और आप देख सकते हो कितना क्रिस्पी बना है। अब बाकी के भी सारे इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही इजी है ये और झटपट रेडी हो जाता है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये भी फ्राई हो चुके, इसे निकाल लेती हूँ मैं प्लेट में। और बहुत ही क्रिस्पी बने हैं, बहुत ही यम्मी बने हैं। आपको मैं एक तोड़ के दिखाती हूँ। ये ऊपर से एकदम क्रिस्पी है और अंदर से आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा मैगी का टेक्सचर इसमें आ रहा है। तो इसे हम टोमेटो सॉस के साथ या फिर हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।